बच्चों में या शिशुओं में अगर काली खांसी हो गई हो तो बड़ा ही अचूक उपाय है। जो काला बांस होता है वो बांस ले लीजिए, उसको जलाकर राख बना दीजिए और वो जो राख है, एक चुटकी राख और शहद दोनों को मिलाकर बढ़िया पेस्ट बनाकर बच्चे को चटाते रहें। दिन में 2-3 बार ये प्रयोग कर लीजिए, काली खांसी बहुत कुछ कंट्रोल हो जाती है। ऐसी ही छोटी छोटी अचूक घरेलू जानकारी के लिए इस पेज को फॉलो कर दीजिए। दूसरों की भलाई का मनमुट बन गया हो, जानकारी शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए